स्वागत करता हूं दोस्तों। आज हम करने वाले हैं Oppo F5 Youth की अनबॉक्सिंग और साथ में आपके लिए एक सरप्राइज है दोस्तों। आज हम करने वाले हैं गिव अवे Oppo F5 Youth का। तो देखते रहिए दोस्तों शुरू से लेकर एंड तक हमारी वीडियो, क्योंकि इसके बीच में ही छुपा हुआ है सरप्राइज जो आपको बताएगा कि कैसे आप कर सकते हैं पार्टिसिपेट इस कॉन्टेस्ट में और जीत सकते हैं Oppo F5 Youth। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो आज हम करने वाले हैं Oppo F5 Youth की अनबॉक्सिंग। तो सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं कि गिव अवे, अगर आपको गिव अवे में पार्टिसिपेट करना है तो उसके लिए क्या करना होगा वो आपको इस वीडियो के बीच में कहीं मिल जाएगा। तो देखते रहिए शुरू से एंड तक हमारी ये वीडियो। तो बात करें Oppo F5 की, तो यहाँ पे दोस्तों लिखा हुआ है सबसे पहले F5 Youth, यहाँ पे स्नैप दी गई है। बैक साइड की बात करूँ तो यहाँ पे लिखा हुआ है AI ब्यूटी टेक्नोलॉजी, 16 मेगापिक्सल का कैमरा है, फुल HD डिस्प्ले है, फेशियल अनलॉक इसमें आपको मिल जाएगा। जो इसका प्राइस रहने वाला है वो आपके लिए रहने वाला है 17,000 रुपये। लेकिन अगर आप मार्केट में ट्राई करते हैं तो इससे भी कम रेंज में आपके लिए प्राइस ये मिल जाएगा। इससे भी कम रेंज में आपको कुछ कूपन्स मिल जाएंगे या किसी रिटेलर के द्वारा भी आपको डिस्काउंट दिया जा सकता है। तो चलिए इसे ओपन करके देख लेते हैं कि कैसा है ये फ़ोन और क्या क्या इसमें आपको मिलने वाला है। सबसे पहले आपको ऐसा बॉक्स मिल जाएगा। इसको आपको आप ओपन करेंगे तो बीच में आपको एक फ़ोन मिल जाएगा जो कि है Oppo F5 Youth। काफ़ी स्टाइलिश सा फ़ोन है ये। आपको जो फ़ोन मिलने वाला है काफ़ी अच्छा फ़ोन है। जो भी गिव अवे जीतेगा वो निराश नहीं होगा क्योंकि काफ़ी अच्छा फ़ोन है। तो चलिए फ़ोन को करते हैं साइड पे और सबसे पहले निकाल के देख लेते हैं कि एसेसरीज क्या क्या मिलने वाली हैं। सबसे पहले एसेसरीज की बात करूँ तो इसमें आपको एक मिल जाएगी सिम इंजेक्ट टूल किट और साथ में है एक बैक कवर और साथ में कुछ क्विक गाइडेंस दी गई हैं। आप देख सकते हैं प्लास्टिक का है ये बैक कवर। तो इसे करते हैं साइड पे और सबसे पहले यहाँ पे आपको एक चार्जर मिल जाएगा। आप देख पा रहे होंगे कि ये फास्ट चार्जिंग सपोर्ट कर रहा है। पिछले 3 से 4 दिन से यूज़ कर रहा हूँ और काफ़ी अच्छी तरह से ये आपका फ़ोन चार्ज कर देता है, काफ़ी क्विकली चार्ज करता है। उसके बाद आपको Oppo F5 की तरह ही इसमें हेडफोन्स मिल जाएंगे, सेम क्वालिटी है हेडफोन्स की। साथ में एक आपको मिल जाएगी USB केबल जो कि है माइक्रो USB केबल। तो ये कुछ आपको इसमें मिलने वाला है। तो चलिए चलते हैं फ़ोन की तरफ कि फ़ोन आपको कैसा मिलने वाला है। फ़ोन की बात करूँ तो एक स्टाइलिश सा फ़ोन आपको मिल जाएगा। इसमें निकाल लेता हूँ रैपर से और दिखाता हूँ आपको कि कैसा फ़ोन है। लेकिन गाइस मैंने इसे यूज़ किया है, काफ़ी अच्छा फ़ोन है, क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, काफ़ी कुछ आपको इसमें मिल जाएगा। सबसे पहले बात करूँ तो आपको एल्युमिनियम का फ्रेम मिलने वाला है। इसमें काफ़ी स्लिम फ़ोन है और साथ में एल्युमिनियम का फ्रेम मिल जाएगा, मेटल का बना हुआ है। तो चलिए बात कर लेते हैं फ्रंट में। फ्रंट में आपको यहाँ पे मिल जाएगा 16 मेगापिक्सल का कैमरा, साथ में है बीच में एक स्पीकर और यहाँ पे आपको मिल जाएगा फेस रिकॉग्निशन के लिए सेंसर जो कि आपका फेस से अनलॉक होगा ये फ़ोन। साथ में आपको 6 इंच की फुल HD डिस्प्ले मिल जाएगी जिसका रेजोल्यूशन रहने वाला है 1080 बाई 2160 और स्क्रीन टू बॉडी रेशियो है वो है 18.9 का। तो ब्लेजर काफ़ी कम है, आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन में ब्लेजर काफ़ी कम दी गई है। ब्लेजर लेस बना दिया गया है इस फ़ोन को और काफ़ी स्टाइलिश फ़ोन लग रहा है देखने में। उसके बाद नीचे की बात करते हैं तो नीचे आपको मिल जाएगा एक स्पीकर के लिए ग्रिल यहाँ पे दी गई है और बीच में आपको मिल जाएगा माइक्रो USB पोर्ट चार्जिंग के लिए। यहाँ पे एक माइक दिया गया है और साथ में 3.5 mm का जैक आपको मिल जाएगा। इस साइड की बात करूँ तो इस साइड आपको एक पावर ऑन का बटन मिलने वाला है। यहाँ पे है सिम ट्रे जिसे मैं बाद में आपको निकाल के दिखा दूंगा। ऊपर आपको कुछ मिलने नहीं वाला। इस साइड की बात करूँ तो वॉल्यूम अप डाउन के रोकर्स मिल जाएंगे। बैक की बात करूँ तो यहाँ पे आपको एक कैमरा मिल जाएगा जो कि है 13 मेगापिक्सल का, साथ में LED फ्लैश लाइट और यहाँ पे फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है जो काफ़ी अच्छी जगह पे आप इसे आसानी से यूज़ कर पाएंगे और आसानी से आपका फ़ोन अनलॉक हो जाएगा। तो आपको ज़रा भी तकलीफ नहीं होगी आप इस फिंगरप्रिंट सेंसर स्कैनर को यूज़ करने के लिए। उसके बाद बात करते हैं इसमें जो प्रोसेसर मिलने वाला है वो आपको ऑक्टा कोर का प्रोसेसर मिल जाएगा, MediaTek का MT6763T है। रैम की बात करूं तो रैम इसमें आपको मिलने वाली है 3 GB की। इंटरनल मेमोरी की बात करूं तो आपको 32 GB इंटरनल मेमोरी मिल जाएगी। साथ में अगर इसके सॉफ्टवेयर की बात करूं तो Android 7.1 पे ये चलता है। कनेक्टिविटी की बात करूं तो वाईफाई, ब्लूटूथ, USB, OTG सपोर्ट करता है। तो ये कुछ आपको फ़ोन में मिल जाएगा। उसके बाद फ़ोन की बात करूँ तो काफ़ी स्टाइलिश है, काफ़ी लाइट वेट है, 152 ग्राम का ये फ़ोन है और काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी दी गई है। प्लास्टिक की बात करूँ फ्रंट में काफ़ी अच्छी प्लास्टिक यहाँ पे यूज़ की गई है। उसके बाद बैक की बात करूँ तो काफ़ी अच्छा
यहाँ पे मेटल यूज़ किया गया है, आप देख पा रहे होंगे काफ़ी अच्छा मेटल है और एक स्लिम मेटल में भी एक स्लिम फ़ोन आपको मिल जाएगा। लेकिन अगर NFC की बात करूँ तो आपको इसमें मेटल के कारण NFC नहीं मिलने वाला है। उसके बाद तो चलिए इसमें सिम ट्रे की बात करें तो सिम ट्रे देख लेते हैं कि कौन सा आपको मिलने वाला है। तो आप देख पा रहे होंगे कि सिम ट्रे काफ़ी अच्छा है और दोनों ही सिम्स आप 4G वोल्टी यूज़ कर सकते हैं और साथ में एक मेमोरी कार्ड भी आप इसमें डाल सकते हैं। आप अपनी मेमोरी को एक्सटेंड जितना चाहे उतना कर सकते हैं। तो मेरे लिहाज से आप अगर ओप्पो F5 लेना चाहते हैं तो आपके लिए ये भी फ़ोन एक बेटर है दोस्तों, आप ये भी ले सकते हैं। काफ़ी अच्छा फ़ोन है, आप दोनों ही सिम और एक मेमोरी कार्ड भी यूज़ कर पाएंगे। दोस्तों आपको ओप्पो F5 यूथ के गिव अवे को जीतने के लिए इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जाना होगा और बताना होगा हमें कि कैसी लगा आपको ओप्पो F5 यूथ और देनी होगी अपनी राय। लेकिन इसमें कुछ कंडीशंस है दोस्तों ओप्पो F5 यूथ जीतने के लिए। दोस्तों सबसे पहले कंडीशन ये है कि आपको सिर्फ एक कमेंट करना है, एक से ज़्यादा कमेंट नहीं करना है। दूसरी कंडीशन ये है कि ये दोस्तों जो गिव अवे है ये सिर्फ हमारे सब्सक्राइबर के लिए है, हमारे सब्सक्राइबर ही इस पर कमेंट करें और वही जीत सकते हैं ओप्पो F5 यूथ। तो दोस्तों अगर कोई अदर पर्सन इस पर कमेंट करता भी है तो वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा। लेकिन अगर अदर पर्सन को इसमें कमेंट करना है तो उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, उसके बाद ही कमेंट करना है दोस्तों, तो तभी आप क्वालिफाई हो पाएंगे। तो चलिए दोस्तों देखते रहिए हमारी ये वीडियो और जीतिए ओप्पो F5 यूथ। स्क्रीन की बात करूं तो स्क्रीन क्वालिटी हम इसे ऑन करके चेक कर लेते हैं कि कैसी है, कैमरा क्वालिटी कैसी है और कितनी मेमोरी इसमें आपको फ्री मिलने वाली है। तो चलिए इसे ऑन कर लेते हैं। तो गाइस मैंने इस फ़ोन को ऑन कर लिया है, तो चलिए देखते हैं कि इसमें कैसी आपको क्वालिटी मिलने वाली है। तो आप देख रहे होंगे मेरा फ़ोन ऑन हो गया है। तो व्यूइंग एंगल मैं आपको दिखा देता हूँ। व्यूइंग एंगल काफ़ी अच्छे हैं। फिलहाल मैं काफ़ी अंधेरे में शूट कर रहा हूँ लेकिन यहाँ पे भी व्यूइंग एंगल आप देख पा रहे होंगे काफ़ी अच्छे नज़र आ रहे हैं। आप देख पा रहे होंगे व्यूइंग एंगल काफ़ी अच्छे हैं स्क्रीन क्वालिटी के। और उसके बाद चलिए इसके मैं कैमरे क्वालिटी की आपको टेस्ट करवा देता हूँ एक कि कैसा है कैमरा क्वालिटी। तो आप देख पा रहे होंगे कि काफ़ी अच्छी कैमरा क्वालिटी आपको देखने को मिल जाएगी। फ्रंट कैमरे की बात करूं तो फ्रंट कैमरा भी आप देख पा रहे होंगे काफ़ी, मैं अंधेरे में आप देख पा रहे हैं शूट कर रहा हूं लेकिन काफ़ी अच्छी कैमरा क्वालिटी भी आपको इसमें देखने को मिल जाएगी। तो चलिए उसके बाद चलते हैं इसमें मेमोरी को चेक कर लेते हैं कि आपको इसमें कितने GB मेमोरी फ्री मिलने वाली है। तो आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे मेमोरी आ रही है 20.7 GB। तो आपको यहाँ पे 20.7 GB तक मेमोरी फ्री मिल जाएगी। उसके बाद जो इसका मॉडल रहने वाला है वो है CP-H1725, इसमें मॉडल आपको मिलने वाला है। एंड्रॉयड वर्जन 7.1.1 मिल जाएगा। ऑक्टा कोर प्रोसेसर है। तो आप ये देख पा रहे होंगे। तो स्क्रीन अगर टच की बात करूँ तो आपको काफ़ी स्मूथली टच मिलने वाली है। ओप्पो F5 की तरह ही ये फ़ोन बना हुआ है और वैसा ही आपको ये दिख रहा है। तो काफ़ी अच्छा फ़ोन है, बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, मेटल काफ़ी अच्छा यूज़ किया गया है। 17,000 की रेंज में आपको ये फ़ोन मिल जाएगा। तो हमारा जो कॉन्टेस्ट चल रहा है आप फ्री में भी ये फ़ोन ले सकते हैं उसमें पार्टिसिपेट करके। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर कर दीजिएगा और इस वीडियो के नीचे सब्सक्राइब के बटन को क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं हमारी नई नई वीडियोज़ को देखने के लिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए।